أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وصلي عليه السلام عليكم ناظرين پروگرام عالم اور عالم اسپیشل کے ساتھ عامر لیاقت حسین حاضر خدمت ہے ناظرین کرام اللہ سبحانہ و تعالی نے ہمیں اس دنیا میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کوئی اور کلام نہیں ہے اپنی عبادت کے لیے بھیجا تمام مخلوقات کو اپنی تسبیح اور تحمید بیان کرنے کے لیے بھیجا اور اس کی عبادت کا بنیادی مقصد یہ ہے اس کے سوا کسی کو شریک نہ جانا جائے وہی ہمارا مالک ہے وہی وحدہ لا شریک ہے وہی صمد ہے وہی احد ہے وہی لم یلد ولم یولد ہے اور جب وہ اپنے بندوں کو کسی کام پر مامور کرتا ہے اور ان کے ذمے جب کوئی کام لگاتا ہے تو عبادت کا ایک جزو یہ بھی ہے کہ ان بندوں کی اطاعت کی جائے وہ بندے در حقیقت اس کے مطیع اور فرما بردار ہیں اور جب وہ ہم سے کہتا ہے کہ ان کی اطاعت کرو تو بنیادی طور پر ہم خدا کی اطاعت کرتے ہیں قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ سیدھا سا کلیہ ہے قرآن کا کہ کوئی اگر اللہ سے محبت کرنے کا دعوے دار ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پیار کرے تب خدا بھی اس سے پیار کرے گا بالکل اسی طرح اللہ تعالی ہم انسانوں میں سے کچھ بندے چن لیتا ہے جن کے ذمے ہر دور میں ہر وقت میں ہر عہد میں کوئی نہ کوئی کام لگا دیا جاتا ہے اب یہ ایک بہت تفصیل طلب موضوع ہے اس میں قطب بھی شامل ہیں اولیاء بھی شامل ہیں ابدال بھی ہیں سب کی ڈیوٹیاں لگی ہوئی ہیں بنیادی طور پر سب خدا کے ملازم ہیں خدا کے نوکر ہیں خدا کی نوکری کرتے ہیں اب یہ چنے ہوئے بندے اپنے اپنے خطے میں اپنے اپنے علاقوں میں اپنے اپنے دائرہ کار میں رہتے ہوئے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پیغام کو عوام الناس تک پہنچانے کے مختلف طریقہ کار اختیار کرتے ہیں یہ چنے ہوئے لوگ در حقیقت اللہ کے وہ محبوب بندے ہیں جو بنیادی طور پر توبہ و استغفار میں اپنا وقت گزارتے ہیں اس لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ انہیں کہتا ہے یہ التائب حبیب اللہ پلٹنے والے توبہ کرنے والے اللہ کے حبیب ہیں اور یہ جتنے توبہ کرنے والے ہوتے ہیں یہ خدا ترس ہوتے ہیں ان کی آنکھیں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر سنتے ہی بہہ پڑتی ہیں یہ اسی کی ترویج و اشاعت کے لیے اپنی ساری زندگی وقف کر دیتے ہیں غیر مسلموں کو اسلام کی طرف لانا مختلف ادیان کے درمیان توازن برقرار رکھتے ہوئے اسلام کو ممتاز اور محترم بنانا کسی عقیدے اور دین کو برا نہیں کہنا بلکہ ان تمام ادیان کی بلکہ میں یوں کہوں گا کہ تمام ادیان کے گلدستے میں شاہ پھول اسلام کو پانی دیتے رہنا اور اس کے لیے یہ اپنی ساری زندگی اپنا جینا اپنا مرنا قرآن کی اس آیت کے تحت قل ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین میرا سب کچھ اللہ تیرے لیے جینا مرنا عبادت سب کچھ ایسے لوگ اگر ہمیں مل جائیں اور ان کی کچھ صحبت کچھ وقت اگر میسر آ جائے تو ناظرین اکرام بلا مبالغہ یہ بھی عبادت سے کم نہیں ہوتا کیونکہ اللہ تعالیٰ جب کسی سے پیار کرتا ہے تو سید الملائک سے کہتا ہے تمام فرشتوں سے کہہ دو میں نے اسے اپنا محبوب بنا لیا تمام فرشتوں کو سید الملائک کہہ دیتے ہیں تو سید الملائک کی یہ بات پہنچنے کے بعد زمین کے فرشتوں سے آسمان کے فرشتے کہتے ہیں کہ اللہ نے اسے اپنا محبوب بنا لیا ہے پھر زمین کے فرشتے لوگوں کے دلوں میں یہ بات ڈالتے ہیں کہ اللہ نے فلا بندے کو اپنا محبوب بنا لیا ہے تو آج ایسا ہی اللہ کا ایک محبوب بندہ جس نے اپنی نوجوانی ہی سے تعلیم و تربیت
हासिल, तालीम और तरबियत तो नाज़रीन इंसान हर वक्त हासिल करता है। ये तो मैं आपको जब किसी का तारुफ कराते हैं तो उसे समझाने के लिए कहते हैं, वरना कब्र तक इंसान सीखता रहता है। वरना सरकार क्यों फरमाते कि माँ की गोद से गौर तक इल्म हासिल करो, इसका मतलब इल्म कहीं पर रुकता नहीं है, माँ की गोद से शुरू होता है, गौर में ख़त्म होता है। सफ़र आखिरत भी तो इल्म ही है। मैं कहता हूँ कि सबसे प्यारा इल्म मिलता ही मौत के वक्त है, जब मुर्दे को ये पता चल रहा होता है, मरने वाले को, आज कौन लेने आ रहा है उसे किस रूप में, ये उसका इल्म है। वो तो यही समझता रहा कि बड़े अच्छे अमाल थे, बड़े अच्छे फरिश्ते आएंगे, यानी बड़ी खूबसूरत शक्ल में आएंगे, पता चला कि बड़े हैबतनाक खड़े हैं सामने, ये भी उसको इल्म होता है उस दिन, ये भी उसका एक इल्म है, इल्म की एक मंजिल है। तो हमारे दरमियान जो आज शख्सियत मौजूद है, माशाल्लाह सीख तो रहे हैं लेकिन उससे कहीं ज़्यादा अल्हम्दुलिल्लाह सिखा रहे हैं, लोगों को इश्क रसूल की तरफ ला रहे हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बुझे दिलों में नूर पैदा कर रहे हैं, लोगों के कुलूब को मुनव्वर कर रहे हैं, अपने लेक्चर्स के ज़रिए, अपने खिताबात के ज़रिए लोगों के दिलों की आबियारी कर रहे हैं, जहनों की आसूदगी का सबब बन रहे हैं, बड़े लोगों को तब्दील किया है, बहुत सारे लोग मुशर्रफ बाय इस्लाम हुए हैं। बस यहाँ कभी कभी मुशर्रफ कहते वक्त अजीब सा लगता है, लेकिन मुशर्रफ बाय इस्लाम हुए हैं और बहुत कुछ अपने आप को चेंज किया है इनकी सोबत में रहकर। सबसे ज़्यादा इनके जो माशाल्लाह सुनने वाले हैं, सामीन की तादाद है, वो बरतानिया और उससे बाहर पूरी दुनिया में है, पाकिस्तान में बहुत सुना जाता है, ख़ास तौर पर बरतानिया से तशरीफ़ लाए हैं। गुफ्तगू हमेशा अंग्रेज़ी में करते हैं लेकिन आज मैंने इनको पकड़ लिया, मैंने कहा आज आपसे उर्दू में बात होगी, क्योंकि आपसे मोहब्बत करने वाले वो भी हैं जो उर्दू बोलते और सुनते और समझते हैं। इनका जो सबसे बड़ा कारनामा है नाज़रीन किराम, बहुत सारी सीडीज़ हैं, दहशतगर्दी के मौजू पर भी हैं, फ़िक्ह के मौजूआत पर भी हैं, काफ़ी काम हुआ। मेरे पास इस वक्त सिर्फ 3 इनकी DVDs मौजूद हैं, वो मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये ला तादाद हैं, लेकिन सिर्फ आपको बता रहा हूँ, जैसे कि ये तौबा एंड तस्किया, ये आप देख सकते हैं, इनका इसमें खिताब है। फिर है जी कैन द लिविंग बेनिफिट द डेड, ये है अ नाइट फॉर द हार्ट्स, ये इनकी कुछ DVDs हैं। और इसके अलावा जैसे ये अ नाइट फॉर द हार्ट्स है, ये बेसिकली हुकूमत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कंपैरेटिव स्टडी है, कंपैरेटिव रिलीजन, तकाबुल अदियान, बड़ा काम किया इसमें। बेसिकली ही इज़ अ रिफॉर्मिस्ट, रिफॉर्म कर रहे हैं, बहुत सारी चीज़ों को इस्लाह कर रहे हैं, बता रहे हैं, जो लोगों के मुख्तलिफ ख्यालात हैं, एहसासात हैं, उनमें तब्दीली ला रहे हैं। आज हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है, बरतानिया से आए हैं, मेरे कहने से रुक गए एक दिन, वरना तशरीफ़ ले जा रहे थे। बड़ी पज़ीराई मिलती है जब ये यहाँ पर आते हैं, बहुत सारे लोग इनको ले जाते हैं, जुमा पढ़वाते हैं, मसाजिद में खिताबात होते हैं, गुफ्तगू होती है। इस्लामाबाद तशरीफ़ ले जा रहे हैं, वहाँ पर भी कुछ इनकी मीटिंग्स हैं, कुछ मजालिस हैं, कुछ महाफिल हैं जहाँ पर गुफ्तगू करेंगे। मुमताज़ स्कॉलर हैं, बहुत खूबसूरत अंदाज में गुफ्तगू फरमाते हैं, पीर तरीक़त हैं, बहुत सारी बातें कह सकता हूँ इनके नाम के साथ, लेकिन फिर इनसे बातें करने का वक्त महदूद हो जाएगा। मुमताज़ स्कॉलर, पीर तरीक़त, मोहम्मद साकिब इकबाल शामी, दामत बरकातुहुम अलिया, हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है, इनको खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मिजाजे गिरामी बखैर, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। आपका सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने अपने मसरूफियात में से अपना ये कीमती वक्त हमें दिया, और इस गुस्ताखी पर भी माफ़ कीजिएगा कि मैंने आपको एक दिन रोका कि आप रुक जाइए, हालांकि आप तशरीफ़ ले जा रहे थे, आपकी मसरूफियात थी। तो सबसे पहले मैं आपसे ये पूछूँगा शामी साहब के आपकी पैदाइश और ये जो आपका सब तालीम है, तरीक़त का सिलसिला है, कुछ इसके बारे में हमारे नाज़रीन को बताएं। अवलन सबसे पहले तो मैं जनाब की बारगाह में हदिया तशक्कुर पेश करना चाहता हूँ। बहुत शुक्रिया। आपकी ये मोहब्बत है, आपका अपनापन है कि आपने मुज्तहिद आमन इलम के लिए आज इस खूबसूरत नशिस्त का अहतमाम किया, और बिलखसूस जो आपने मेरे मुतल्लिक बयान फरमाया है, यकीनन मैं अपनी ज़ात में इसका इस्तेहकाक नहीं देखता। बकौल अकबर अलाबादी के, मुअर्रा हूँ हुनर से मैं,
सरापाएब हूँ अकबर, इनायत है अहिब्बा की अगर अच्छा समझता हूँ, न खरीदार का हिस्सा हूँ न हक बाए का, मैं वो दाना हूँ जो गिर जाए कफे मेज़ा से। वाह, कोई हैसियत नहीं, कोई हकीकत नहीं, ये आपका अपना इरशाद अहिब्बा नातिक था, नाचार इस राह पे पढ़ा जाना। वाह, अल्लाह हज़रत रहमा का कलाम। मेरी पैदाइश पाकिस्तान में हुई है और बचपन में वालदेन, चूँकि मेरी पैदाइश से कबल मेरे वालिद साहब बरतानिया, तकरीबन मेरे एक साल की उम्र थी जब वालदा को भी फिर बरतानिया बुला लिया। अच्छा। और अल्हम्दुलिल्लाह इब्तदाई तालीम मेरी वहाँ पर जो प्राइमरी एजुकेशन है बरतानिया में हुई, सेकेंडरी एजुकेशन भी बरतानिया में हुई। गालिबा 13 साल की उम्र थी जब मैं वापस पाकिस्तान तकरीबन एक साल के लिए वापस आया हिफ्ज़ कुरान करीम के लिए, और फिर कुरान करीम का हिफ्ज़ हुआ। अरे माशाल्लाह, माशाल्लाह। तकरीबन एक साल में हिफ्ज़ कुरान करीम की तकमील हुई, फिर उसके बाद तजवीद के लिए पाकिस्तान रावलपिंडी में ही तजवीद की तकमील हुई है, फिर उसके बाद वापस बरतानिया जाकर आगे जी सी एस सी का सिलसिला जो वहाँ पर है एकेडमिक एजुकेशन उसकी उसका सिलसिला जारी। अच्छा। तो ये फिर तरीक़त की तरफ और ये तालीम जो सारा एक रहा, ये कैसे आपका रुझान हुआ? ये शुरू से, चूँकि मेरी दादी मरहूमा, उनका सिलसिला आलिया चिश्तिया से उनका ताल्लुक रहा। अच्छा। है और शुरू से इब्तदा से हम मशाइख चिश्त अहले बहिश्त के तस्करे दादी मरहूमा से सुना करते थे, और हमेशा से एक शौक़ और एक शगफ़ रहा है इस हवाले से। और फिर मदीनतुल मुनव्वरा में मेरे शेख तरीकत हज़रत क़िबला बहकी वक्त हज़रत अल्लामा मंजूर अहमद फैज़ी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि से मुलाकात हुई, बेशक जी, और हज़रत ने फिर इजाज़त यता फरमाई शेख फैज़ अहमद ओवैसी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि, शेख अब्दुल हकीम शरफ कादरी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि, माशाअल्लाह, आपकी बारगाह में भी ज़ानवे तलम्मुज़ ज़ाया करने की सआदत हासिल होती है। अल्हम्दुलिल्लाह, तो बड़ा इल्मी खानवादा, बड़ा ताल्लुक़ रहा माशाअल्लाह। अच्छा, फिर आपने वहाँ पर बरतानिया में तहरीक कंज़ुल हुदा, या आपने माशाल्लाह, इसके क्या अगराज व मकासद हैं, क्या काम कर रहे हैं आप? बेसिकली तहरीक कंज़ुल हुदा इनिशली इब्तदाई तौर पर कंज़ुल उलूम के नाम से हमने एक इंस्टीट्यूट कायम किया था बरतानिया में, जिसमें दरस निज़ामी के उलूम व फ़नून, क्लासिकल साइंसेज, इस्लामिक क्लासिकल साइंसेज में इल्म फ़िक़्ह है, इल्म मंतिक है, फ़लसफ़ा है, उसूल फ़िक़्ह है, जो हमारे यहाँ पर मुतदावल उलूम हैं, वो पढ़ाए जाते थे। फिर मदीनतुल मुनव्वरा में अपने शेख की बारगाह में हाजिरी हुई, चूँकि मुल्क शाम से भी मेरा ताल्लुक रहा है, वहाँ पर भी उलूम जी जो शामी आप हैं, तो हाँ वो ये भी बताते जाएंगे शामी क्यों हैं आप। ये मेरे शेख ने हुक्म फरमाया था, चूँकि अच्छा। हमारे सिलसिले में शेख अबू इसहाक शामी चिश्ती, अच्छा, हमारे शजरा में वो हजरत हैं, और उस नस्बत से फिर मुल्क शाम की नस्बत भी हासिल हुई, चूँकि मुल्क शाम में मैं पढ़ता रहा हूँ, और इस नस्बत से हजरत ने फिर हुक्म फरमाया और ये नाम मेरे नाम शामिल हो गया। तो आप फरमा रहे थे कि जी हम, तो बेसिकली कंज़ुल हुदा का जो तहरीकी जो मनहज है, पहले तो कंज़ुल उलूम एक इंस्टीट्यूट था, जिसमें अल्हम्दुलिल्लाह ये तहरीक कंज़ुल हुदा का तुर्रा इम्तियाज़ है, कि इम्तियाजी हैसियत है तहरीक कंज़ुल हुदा की, कि बरतानिया में दरस निज़ामी के उलूम व फ़नून में जो सिक्स सिस्टर्स, हमारी छः बहनें हैं जिन्होंने मुकम्मल दरस निज़ामी सबकन पढ़ा है, और ये बरतानिया की तारीख में पहली मरतबा हुआ कि छोटे से इंस्टीट्यूट में हमारी इब्तदा हुई, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह छः बहनों ने जो बेसिकली कुछ लॉयर्स हैं, डॉक्टर्स हैं, मेडिकल डॉक्टर्स हैं, उन्होंने इब्तदा की। फिर जब हम लोग वहाँ उनकी तकमील के बाद, उसमें ब्रदर्स भी थे साथ, वो भी उलूम व फ़नून पढ़ रहे थे, उसके बाद फिर हम मुल्क शाम में जब सॉरी मदीनतुल मुनव्वरा में अपने शेख से मुलाकात हुई, तो हज़रत ने हुक्म फरमाया कि इस कंज़ुल उलूम को एक मुनज़्ज़म तहरीक की शक्ल देना है और कंज़ुल हुदा के नाम से इसको मुतारफ़ कराएँ। फिर कंज़ुल हुदा 2008 में एक प्रैक्टिकल काम शुरू हुआ हमारा, और अल्हम्दुलिल्लाह इस कम वक्त में, कम मुद्दत में बड़ी तेज़ी से काम अल्हम्दुलिल्लाह फैल रहा है माशाअल्लाह। नाज़रीन किराम, एक छोटा सा वक्फ़ा लेते हैं यहाँ पर, वक्फ़े के बाद दोबारा हाज़िर होंगे। हमारे साथ पीर तरीक़त मोहम्मद साक़िब इकबाल शामी, मुमताज़ स्कॉलर मौजूद हैं, इनसे गुफ्तगू का सिलसिला इंशाअल्लाह जारी रहेगा। हमें यकीन है कि आप सब लोग हमारे साथ ही रहेंगे। अस्सलामु अलैकुम।